क्या आपके घर में किसी को खांसी आती है? अगर आती है तो परेशान मत होइए, हमने अच्छों की सांसें बंद की हैं। तो ये खांसी किस खेत की मूल ली है? सबसे पहले एक ड्रम लीजिए, फिर उसमें 250 ग्राम सांड का ताजा गोबर डाल दीजिए एंड उसमें ऐड करे आधा कप मेंढक का गरम गरम मूत। हाँ, सही सुना आपने। और 1 लोटा नाली के सुअर का दूध, 1 पैकेट नमक, 1 चम्मच मिर्ची और 1 लीटर छिपकली का खून और 1 किलो यूरिया। अब आपके बगल में मूसल पड़ा होगा, सिंपली उसको उठाकर इन सबको पीस दीजिए। पीसने के बाद दवा को 1 लोटा में निकाल लीजिए और जिसको खांसी आ रही हो सिंपली उसका मुंह खोलिए और चुंगी से दवा को पिला दीजिए। बाय बाय, टाटा, गुड बाय।